I mean, let's start off with the formal introduction of the academy. So the thing is, Vision CSS, we've been in business for like quite a few time. I mean, for a few years, and you, as you can see, we've had 130. Well, I think 130 would be a lesser number. We've had 200. Updated file call lete. Yeah. Yeah, exactly. I mean, I remembered that, and yes, that's how I realized. So the thing is, we've had around more than 200 people that are that have qualified and that are being that are serving in services. So I mean, essentially, if I talk about this particular seminar, it's usually focused on CSS and VMS. That is the there are the bureaucratic services of Pakistan. So for instance, CSS is on a federal level, whereas VMS is on the provincial level. So essentially, just by the way, agar aapko meri English se issue ho, you could point me out and I could return to bilingual one. So acha. So the thing is, the institute itself has been in the business, as I was saying, for quite a few times, and we've had successful students. I myself is one of am a student, and I've had the pleasure of being mentored by very seasoned and very talented group of teachers and faculty members. So I mean, essentially, what I can tell you about this academy is that you could. The clear difference between this academy and other academies is that I am usually not like marketing this thing, but what I've noticed is that in this particular academy, you are you would be confident that the focus is purely on you, and obviously you would be in our sheer focus, because what happens is that okay, her student pay essentially separately focus kiya jata hai. That means ki agar aap kisi cheez mein lag kar rahe hain, when it comes to writing, when it comes to analytics, when it comes to any other things such as making paper presentation, etc., so there is a pure focus on that, and our credentials are a proof of that particular thing. However, when we come back to the kind of exam which we are going to prepare for, I mean, most of you would be familiar with the CSS. It stands for Civil Superior Services, and the exam is conducted once a year in February or March. So it is expected to be held around in March, and it has around 12 subjects. Six of them are compulsory, six of them are optional. So essentially what happens is that you I have to prepare for the compulsory, so no matter what, and for the optionals, there are different groups among which you would choose those subjects from. So if you don't know how to choose those subjects, or if you have no idea that what subject is good for you, we as academy, we as mentors would be helping you with choosing those subjects. Not because not like other universities, not like other academies or institute that will just sell you the instructors that they only have for a certain subject, but because we would focus on what's good for you, what are you good at, what is good going well in the market, what are scoring subjects, and I mean obviously feasibility as well. So we would help you in choosing the optional subjects. So this is something which a CSS aspirant faces in the beginning of preparation. So you don't have to worry about that, to be very honest. The passing criteria for compulsory subjects is 40%, and for optional subjects, it is 33%. And it comprises of, except for essay exam, the other courses usually have MCQs and as well as a subjective part. And I mean, once you clarify this, once you clear this exam, the written exam, you go on to the interview part, and there you are interviewed by some of the senior bureaucrats, and then you are set on the merit. So we as academy are going to prepare you for that every particular stage, so you don't have to worry about the next stages. So because the thing is, we have people who are working in the services as well as the people who are qualified it and the ones who are involved in the process. So this is something which comes as a whole. Also,
once you're done with the merit, you are posted in 12 groups. There are bureaucratic groups. It comprises of some of the major groups that we come across is Police Services of Pakistan. We come across District Management Service. We come across Customs, Foreign Services of Pakistan, Inland Revenue Services, Income Tax Group, Customs, Accounts Group, Commerce and Trade, Railway, and numerous other groups. So these are very very prestigious groups, and hopefully some of you people will qualify that. I really hope that all of you people will qualify that and get posted in these services and are able to serve the country in the longer run. So I mean, the journey entirely is going to be with us. And I really emphasize and convince you that you start off with the preparation from now on, because the thing is, you're left with around let's say 6 or 7 months, and this is the optimal time where you would start the preparation. You would cover up all the syllabus, and then you'll still have the time for practice. Because I mean, by the time you appear in the exam, you do not only need the preparation material, you also need to have a good practice. And the model in which academy works is that it prepares you on the syllabus, and then it makes you appear in mock exams. In those mock exams, you have papers that are on the pattern of CSS, and those exams are usually checked by the people who are also checking the exams for CSS actually. So I mean, you would get the idea that where do you stand, and what are the requirements you need to focus on. So I mean, I strongly encourage you that you start from now on, and then once you're done with all the preparation, because I mean, you need to learn a lot of things, you need to understand a lot of things, you need to build critical analysis, which is one of the most important things which you need to consider when you're appearing in CSS exam or PMS exam. So by the time you build that, you would apply that in exams, you would get those papers checked by the instructors, and you would be good to go in the exam. So I mean, these are for some of the findings which we came across while we were in the process of preparation and making students ready for the exam. So I mean, with the passage of time, you would get to know, you would get to realize, and obviously to certain extent, which I've noticed is that starting with log shuru hote hain iski taiyari karna to wo बहुत ही परेशान होते हैं कि यार पता नहीं क्या, बिकॉज द थिंग इज कि सीएसएस को बहुत एक हवा बना के जो ना पेश किया जाता है कि इट्स लाइक बहुत बड़ी चीज है. लेकिन अगर आप प्रॉपर पैटर्न, प्रॉपर प्लान और तैयारी के साथ चलते रहेंगे, तो इट विल बी अ पीस ऑफ केक फॉर यू. एंड इफ यू हैव गुड मेंटर्स, इफ यू हैव गुड people that you can look up to who are checking your preparation and your progress, then I don't think you would have anything lacking when you appear in the exam, and it'll be easier for you. So I think this was the introduction for the academy and the exam you're going to appear for, and I hope that you sign up with us. And I mean, as sir has told you that I would be teaching you general science and ability, so I really hope to see you in classes. And I mean, there would be a lot more than just studying. So by the end of this particular session, you would not only be a person who would be good to qualify the exam, but also you would be a good citizen, a known and a sane citizen who would be able to make good decisions, and who would be knowing everything that is going on internationally, nationally, and socially. So CSS aapko sirf ek acha bureaucrat nahi banata, CSS aapko ek acha shahri bhi banata hai, ek known shahri bhi banata hai. Aapko difference pata lag jata hai apne mein aur baaki logon mein. So I think with that, I would give it back to Sarah Ves, who is going to be your mentor, who is going to be the person you can look up to, I can look up to, and all of the students could look up to. He's the director of this particular academy, and who has been teaching and making students appear in exams and passing the exams for quite a long time. So
I mean, even if you don't sign up with us, this is Sir Raves is the person whom you could reach out for almost anything. So I guess that's it. So, sir, are you with us? Ji, thank you. Thank you, Vaid. So let's move forward, Ji. Abhi tak aapko Vaid ne jin cheezon ke baare mein bataya hai, this is all about the basics of CSS. Ke CSS ke jab aap preparation ka aagaz karte hain, to all of you are not familiar about the strategy of examination, about the methodology of examination, and about the future of bureaucracy. And when you are part of any specific group, to aapko kis tarah usme kaam karna hai ya kya cheeze hain. Just like jab aapka exam clear hota hai to kaun se group se jinme aapne jana hai, kaun se groups aapke top preferences hone chahiye, kaun se group aapka target hona chahiye. So as an institution, hamara ye target hai ki inshallah एक टाइम आएगा कि इन तमाम ग्रुप्स में हमारे एटलीस्ट जो आंसर है वो 20-30% लोग हमारे काम कर रहे होंगे जो कि वीएन के फैमिली का हिस्सा होंगे इंशाल्लाह अजीज. तो बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, हमारे जो लास्ट बैच के 2 स्टूडेंट्स हैं उन्हें मैं कहूंगा कि जरा अपना एक्सपीरियंस शेयर करें. और क्योंकि उबैद ने आपको बताया है सब कुछ जो कि हम करने जा रहे हैं आगे, मैंने अभी आपसे डिस्कस करना है कि ग्रेवियंसेज ऑफ एग्जामिनर क्या हैं, प्रॉब्लम्स क्या हैं जिसकी वजह से जो सक्सेस रेशियो है वो बहुत कम है, उनको ओवरकम कैसे कर सकते हैं. तो हमारे साथ जो अभी जो आपसे पहले बैच शुरू हो चुका है उसके स्टूडेंट मौजूद हैं जो कि आपको जरा बताएंगे कि हमारी स्ट्रेटजी क्या थी जब वो हमारे पास आए, तब वो क्या थे और अब वो कहां पे स्टैंड कर रहे हैं. सो आइज एंड इकरा, आप दोनों यहाँ पे मौजूद हैं? जी. तो आइज पहले आप बताएं, बल्कि लेडीज फर्स्ट, पहले इकरा मौजूद है. इकरा बेटा अपना इंट्रोडक्शन दें और इंट्रोडक्शन के साथ जरा अपना एक्सपीरियंस एंड एक्सपोजर शेयर करें न्यू स्टूडेंट्स के साथ. जी, मैंने एक वीक हुआ है मुझे सीएसएस ये विजन एकेडमी ज्वाइन किए हुए. मैंने बीएस किया है फ्रॉम यूटी लाहौर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में और मास्टर्स फ्रॉम लम्स. और बेसिकली जो सर उबैदुर रहमान की आखिरी बात थी मैं उससे कंटिन्यू करूंगी. उन्होंने कहा कि सीएसएस आपको सिर्फ सीएसपी ऑफिसर नहीं एक अच्छा शहरी बनाता है. मेरा असल में सीएसएस का मकसद अभी तक तो मेरा एज सच कोई प्लान नहीं है एज सच कि मैं जॉब वाली साइड पे जाऊंगी. मेरा मकसद अब नॉलेज है क्योंकि मैं एक अच्छी जॉब भी कर रही हूँ, मेरा करियर भी अच्छा चल रहा है, सारा कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन मुझे कुछ भी नहीं आता पाक अफेयर्स के बारे में, करंट अफेयर्स के बारे में. बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हम इग्नोर कर देते हैं. तो मेरा ये वन ऑफ द मेन ऑब्जेक्टिव सी एस एस अकेडमी ज्वाइन करने का वो यहाँ पर यही है कि मैं नॉलेज गेन करना चाहती हूँ और ये मेरा मकसद है. और लिटरली अभी मेरे 3-4 लेक्चर्स हुए हैं और मुझे ऐसे लग रहा है कि वो चीज़ें पता चली हैं जिनके जिस तरह से मैंने कभी सोचा ही नहीं. न्यूज़पेपर का आर्टिकल पढ़ा मैंने उस तरह से कभी पढ़ा ही नहीं और जिस तरह से चीज़ें मुझे पता चली. तो ये वो चीज़ है कि हमें काफ़ी डिटेल में और इतनी आसानी से वो चीज़ें जिनसे हम घबराते हैं वो एक्सप्लेन की जाती हैं कि बहुत मज़ा आता है. इवन कि जिन चीज़ों से मैं दूर भागती हूँ मुझे वो अच्छी लगी अभी तक मैंने जितनी भी पढ़ी. सो मुझे सर अवेस भी बहुत अच्छे लगे. ओवरऑल मुझे अभी तक का जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा है. तो बस यही कहना चाहूँगा. थैंक यू. थैंक यू इकरा बेटा, थैंक यू. सो नेक्स्ट इज आयज जी. आयज अपना एक्सपोजर भी जरा शेयर करें. जी सर, अस्सलाम वालेकुम. आवाज जी और वॉइस क्लियर? सर पहले मैं अपना बैकग्राउंड बता देता हूँ. मेरी सर बीएससी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग यूईटी लाहौर से थी. उसके बाद मेरी मास्टर्स अभी कंटिन्यू है यूईटी लाहौर से इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और करेंटली मेरी 17 ग्रेड में अभी वहीं पे जॉब हो चुकी है. लेटर मेरा डिस्पैच होना बाकी है. तो मैं एक सवाल लेके आया था इंस्टीट्यूशन के पास के इन पेपर्स की तैयारी किस तरह करनी होती है. मैं अपना एक जब भी किसी चीज़ की आप तैयारी करते हैं तो आप एक डायरेक्शन ढूंढते हैं, गाइडेंस ढूंढते हैं. तो वो गाइडेंस और वो डायरेक्शन मुझे इस अकेडमी में एग्जैक्ट मिल गई थी. किस तरह से तैयारी करनी होती है, किस तरह से डायरेक्शन, किस गाइडेंस के थ्रू चलना होता है. अब जहाँ तक बात ऑनलाइन क्लासेस की है तो आप लोगों को मैं मतलब 110% गारंटी देता हूँ इस बात की कि जो जो आपको नोट्स आपको चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी आपका पेपर 95% उसी में से आएगा. वही कॉन्सेप्ट जो पहले आपकी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग होती है मेन नोट से पहले जो कराई जाती है आपको, वो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग बहुत ज़रूरी होती है. लाइक उस कॉन्सेप्ट बिल्डिंग से आपको आगे की जो थ्योरी है वो आपको याद भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती. लाइक उसी कॉन्सेप्ट से ना आपको वो चीज़ें खुद ही याद रहती हैं. मुझे खुद ही याद हो गई थी वो जब मेरा कॉन्सेप्ट पहले बन गया था कुछ स्टार्टिंग की मोस्टली 1 वीक की क्लासेस के अंदर. सिर्फ 1 वीक लगा था मुझे सब कुछ मतलब ग्रैप्स करने में. उसके बाद कोई इशू नहीं हुआ.
दूसरा जो यहाँ पे न्यू स्टूडेंट्स हैं अगर वो, तो उनको मैं एक बात बताना चाहूँगा कि ऑनलाइन क्लासेस हैं तो ये फिजिकल क्लासेस के ही इक्विवेलेंट है। आप लोग जब भी चाहें यहाँ पे क्लासेस में अपना अपने आप को आराम से अनम्यूट कर सकते हैं, और कोई भी क्वेश्चन हो किसी भी सब्जेक्ट के बीच में लेक्चर के दौरान में, तो आप आराम से अपने आप को अनम्यूट करके वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं होता। बाकी एक चीज़ और एंड पे होती है कि आप लोगों ने टेंशन बिल्कुल लेनी, बिल्कुल भी आपने टेंशन लेनी, मैं आपको गारंटी देता हूँ 100% कि मैंने खुद ये एक्सपीरियंस किया है कि कोई आपको इसमें टेंशन लेने की बात नहीं, और आपके सारे आपको प्रॉपर गाइडेंस मिलेगी, आपको प्रॉपर नोट्स मिलेंगे, और जब आप पेपर में अपीयर होने बैठेंगे ना आगे इस प्रिपरेशन के बाद, आपको पता लगेगा कि जो आपके साथ किया उनको नहीं पता, और आप पेपर जब देखेंगे ना तो लगेगा कि आपने पेपर पहले ही आउट कर दिया है देने से पहले। सर थैंक यू, सर थैंक यू। तो आज माशाल्लाह हमारे पास एक डाइवर्सिफाइड एक्सपीरियंस के साथ जिन्होंने यहाँ पे बहुत कुछ सीखा है ये वो स्टूडेंट थे, और इनको मैंने स्पेशली कहा था कि आपने अपना एक्सपीरियंस जोन से वो शेयर करना, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सब स्टूडेंट्स का एक्सपीरियंस हमारे साथ इसी तरह का ही है। अभी आपकी 9:15 पे ट्रायल क्लास भी होगी, उसमें मजीद आप अगर स्टूडेंट्स से इंटरेक्ट करना चाहेंगे तो वो भी कर सकते होंगे। नाउ कम टूवर्ड्स द पॉइंट, अगर मेरे इंट्रोडक्शन की बात करें तो आई एम सैयद अवैस किरानी एंड आई एम डायरेक्टर ऑफ दिस इंस्टीट्यूशन। बिफोर स्टार्टिंग दिस इंस्टीट्यूशन आई वर्क फॉर 8 to 10 years ऑन वेरियस नेशनल इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स, एंड स्टार्टेड माई करियर फ्रॉम यूनाइटेड नेशन एंड एंडेड इट, और माई लास्ट प्रोजेक्ट वॉज एज अ project director on data repository project with State Bank of Pakistan, Government of Pakistan. And if you talk about my educational background, my graduation was from GC University Lahore in economics, then my MPhil was in project management, and my PhD that is in progress from Asian University of Malaysia in public policy. So this is all about me. Aur alhamdulillah 3 saal se hum is journey ko lead kar rahe hain, aur hamare is journey ko lead karne ka maqsad ye tha, iske aagaaz mein hamara jo vision tha वो ये था कि जो स्टूडेंट्स डी ट्रैक होते हैं विदाउट राइट गाइडेंस, या अगर वो राइट गाइडेंस के लिए कोशिश भी करते हैं तो राइट गाइडेंस को नहीं पा पाते, और जो आजकल आपका बिजनेस मॉडल चल रहा है जिसमें अपने नोट्स को ही सिर्फ बेचा जाता है, अपने नोट्स को प्रमोट किया जाता है, हम स्ट्रांगली उसे कंडेम भी करते हैं और स्ट्रांगली अपने स्टूडेंट्स को ये कहते भी हैं कि हम आपको तमाम डाटा विदाउट एनी एडिशनल चार्जेस सब प्रोवाइड भी करते हैं, और इंशाल्लाह हम विद क्वालिटी प्रिपरेशन विद इंटरनेशनल सोर्सेज विद इंटरनेशनल रीडिंग्स आपको उस लेवल पे प्रिपेयर करवाते हैं कि एग्जामिनर के सामने जब पेपर जाए तो वो खुद डिफ्रेंशिएट कर सके कि ये पेपर वो है जो एक इंटरनेशनल एक्सपोजर वाला स्टूडेंट है, और ये एक पेपर वो है जो कि एक लोकल गाइड्स पढ़ने वाला स्टूडेंट है, और एग्जामिनर को पता होता है। यू कांट इमेजिन बेटा, जब भी पेपर सामने आता है हम हेडिंग अगर देखते हैं तो हमें हेडिंग देख के ये अंदाजा हो जाता है कि स्टूडेंट ने किस सोर्स से प्रिपरेशन की है। इवन कि आप जब इंटरव्यू में बैठते हैं, इंटरव्यू में ऐसे बहुत सारे वाकयात हो चुके हैं कि जब आपको किसी इस तरह की एकेडमी ने एक सर्टन फ्रेम के मुताबिक प्रिपेयर करवाया हो, सर्टन जवाब सिखाए हो, और इंडिविजुअल प्रिपरेशन आपके इंटरव्यू की ना करवाई जाए तो आपको एग्जामिनर ये कहते हैं कि हमें पता है आप किन की जबान बोल रहे हैं, ये आपकी अपनी शख्सियत नहीं है, ये वो एक जैसी जवाब है जो आप में से बहुत सारे लोग दे रहे हैं। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम, सबसे बड़ा जो ग्रेवियंस इस टाइम है जो एग्जामिनर चाहता है वो ये समझ नहीं पा रहे स्टूडेंट के एग्जामिनर को इस टाइम जो क्रैम्ड मटेरियल है वो नहीं चाहिए। व्हाट एग्जामिनर वांट इज एग्जामिनर वांट्स यू टू स्टडी द थिंग, टू गैदर फैक्ट्स एंड फिगर एंड प्रोड्यूस योर ओन एनालिसिस ऑन द बेसिस ऑफ दैट फैक्ट्स एंड फिगर। सो इन शॉर्ट नाउ द पैराडाइम इज शिफ्टेड फ्रॉम यू कैन से रटलाइज्ड और क्रैम्ड मटेरियल टुवर्ड्स अ कॉन्सेप्चुअल स्टडी, towards a basic जो आपका knowledge है वहां से from the base till the advanced level चीजों को पढ़ें और उसकी base पे self analysis करना सीखें। So now the game is on the base of development of your skills, और इस time unfortunately हमारे जितने भी इदारे हैं उनमें result passing ratio कम आने की वजह ये है कि वहां पे आप लोगों की skills को develop नहीं करवाया जाता। Last year हमारा सिर्फ 4.5 months का session था जिसको हमने एक्सटेंड करके 7.5 months मींस के 8 months तक तकरीबन आपका ये सेशन हमारे साथ रहेगा, जिसमें फ्रॉम द बेस जो भी आपको आइज एंड इकरा बता रहे थे, अगर आपको बिल्कुल अलिफ से बे नहीं आती तो आपको अलिफ बे भी सिखाई जाएगी, और फ्रॉम वेरी वेरी ग्रास रूट लेवल हर सब्जेक्ट में आपको प्रिपेयर करवाया जाएगा। देखें अब जैसे लाइक हमारे पास स्टूडेंट मौजूद हैं, हमारे लास्ट बैच के कुछ स्टूडेंट यहाँ पे मौजूद हैं, आप में से कुछ लोग डॉक्टर्स होंगे, कुछ लोग इंजीनियर्स होंगे, कुछ लोगों का साइंसिस का बैकग्राउंड होगा, बट जब आप सीएसएस की इस जर्नी का आगाज करेंगे यहाँ पे आपको आपकी बैकग्राउंड जो सब्जेक्ट है उसमें सिर्फ जो आपको यहाँ पे एडवांटेज होगा वो होगा 100 marks का, या किसी का 200 marks का हो जाएगा अगर उसकी मास्टर जॉन से वो इंटरनेशनल रिलेशन या पॉलिटिकल साइंस में है।
बाकी सब्जेक्ट के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। सो इन शॉर्ट 1000 मार्क्स के लिए आपको जब प्रिपरेशन करनी है, वो सब्जेक्ट आपके लिए बिल्कुल न्यू है, उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, दैट इज राइट गाइडेंस। जो लोग आपको लीड कर रहे हैं वो कौन है, उनका एक्सपोजर कितना है, आपके जो मेंटोर्स हैं वो किस तरह से आपको लीड कर रहे हैं। देखिए, हमारे पास आपके आने का मकसद ये है कि आपकी गलतियों को दूर किया जाए, आपके टाइम को सेव किया जाए, और इन शॉर्टेस्ट पॉसिबल वे। देखें, मैं एक बात हमेशा स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि अगर आपको 1000 चीजें बताई जा रही हैं और 1000 में से 10 पेपर में आ रही हैं तो ये काम नहीं है। बेसिक काम ये है कि आपको 100 चीजें प्रिपेयर करवाई जाएं और 100 में से 50 पेपर में आए। मींस के आपको इस तरह से माइन्यूट वे में ऑन टू द ट्रैक रख के आपको प्रिपरेशन करवाई जाए कि कोई ऐसी चीज जो कि आपकी इस वजह से ना हो पाए कि आपको राइट डायरेक्शन नहीं मिली या आपका टाइम वेस्ट हुआ और आप बी ट्रैक होकर उन चीजों को पढ़ते रहे जिनका फायदा नहीं था, उनकी जगह हम वो चीजें पढ़ें जो रेलिवेंट है। इन रेलिवेंसी को हम अपने इस एक्सपोजर से निकालें। ये आपके सामने प्रॉब्लम जहाँ पे मौजूद है, एग्जामिनर बारहा बार ये कहता है कि स्टूडेंट्स के आइडियाज नहीं क्लियर, वो जो लिखते थे उसको डिफेंड नहीं कर पाते थे, उसके साथ फैक्ट्स एंड फिगर कोटेशन नहीं दे पाते थे, उनका एक्सप्रेशन वीक था, उनकी वोकैबुलरी ठीक नहीं थी, उनके टेंसेस ठीक नहीं थे, उनकी एनालिसिस की एबिलिटी ठीक नहीं थी, उन्होंने अपनी स्ट्रॉन्ग रीजनिंग स्किल को डेवलप नहीं किया, और अनफॉर्चुनेटली दिस ऑल रिजल्ट्स इनटू अ फेलियर। सो व्हेनेवर यू आर ज्वाइनिंग एनी इंस्टीट्यूशन, तो यहाँ पे आपके लिए हमने करना क्या है, हमने आपके सक्सेस के लिए आपको प्रिपेयर जो करना है, इसमें सबसे पहले हमने आपकी काउंसलिंग शुरू करनी है फ्रॉम द बेस। ये कामयाबी मुश्किल नहीं है मेरे बच्चों, जो लोग क्लियर करते हैं वो भी आप जैसे होते हैं, और यू विल गॉट एन एक्सपोजर इन दिस ऑनलाइन सेशन के आपके साथ पूरे पाकिस्तान के लोग होंगे, आपके साथ वो लोग भी होंगे जो जस्ट लाइक इकरा जो लम्स के ग्रेजुएट्स हैं, आपके साथ वो लोग भी होंगे जो किसी बलोचिस्तान की गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स होंगे। बट आप एक चीज देखेंगे कि जब हम इस प्रोसेस से आपको गुजारेंगे, आफ्टर 2 or 3 मंथ्स आप सब एक इक्वल पेस से प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी के मुताबिक एक इक्वल पेस से मूव करने लग जाएंगे, और आप लोग इस एनवायरनमेंट में जो आपको एक सबसे बड़ा एडवांटेज है ऑनलाइन का, कि सेविंग योर टाइम, सेविंग योर कॉस्ट, और उसके साथ साथ आपको 100% वो एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाएगा जो हमारा फिजिकल का एनवायरनमेंट है। अल्हम्दुलिल्लाह वी ऑन्स 4 कैंपस इन लाहौर, बट इवन देन वी आर कंटिन्यूइंग आवर ऑनलाइन सेटअप, जिसमें हमारे पास ऑन कैंपस से ज्यादा लोग ऑनलाइन आते हैं। इवन के लाहौर के लोग, जौहर टाउन जहाँ पे हमारा मेन कैंपस है, वहाँ के लोग ऑनलाइन आने को तरजीह देते हैं, बिकॉज हमारे ऑनलाइन सेटअप में कुछ ऐसी चीजें जो पूरे पाकिस्तान में और कोई नहीं दे रहा, जिसमें से नंबर वन मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपका रिकॉर्डेड लेक्चर्स का। उसके बाद आपका जितना मटीरियल है वो आपके साथ इसी फॉर्म में, PDF फॉर्म में आपको दिया जाना है, आपको स्लाइड दी जानी है, और इस तरह से हमने फुल प्रूफ स्ट्रेटजी आपकी डिजाइन की है कि किसी भी तरह से आप में और ऑन कैंपस में कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। फिजिकल क्लासेस से आपको यहाँ पे ज्यादा एडवांटेज होगा, प्रॉब्लम के स्टूडेंट को आती है जब उन्हें सवाल नहीं करने दिया जाता। नाउ यू आर सिटिंग इन सेमिनार, अभी भी आप जब चाहें अनम्यूट करें, जैसे मर्जी सवाल करें। इसी तरह जो आपकी क्लासेस हैं उसमें भी इसी तरह की हमारी स्ट्रेटजी है। फिर आपके जो नोट्स हैं वो आपको साथ साथ आपके ग्रुप्स में प्रोवाइड किए जाते हैं, और रोज के लेक्चर को अपलोड करके आपसे रिकॉर्डिंग शेयर की जाती है। इवन कि अभी हमारा सेमिनार खत्म होगा, कुछ देर बाद इसकी रिकॉर्डिंग भी आपके पास ग्रुप में आ जाएगी। तो दिस 3-tier अप्रोच जो स्टूडेंट्स को बहुत ज्यादा कन्वीनियंट है, उनको ना इस गर्मी से पाला पड़ता है, ना फ्यूल्स की बढ़ती प्राइसेस से पाला पड़ता है, घर में बैठते हैं आराम सुकून से वो अपनी इस तैयारी को बहुत अच्छे अंदाज में कर सकते हैं। बस सिर्फ हमारी आपसे एक डिमांड होती है, वो ये होती है कि जो हम करवा रहे हैं उसे साथ साथ कवर करते जाएं। एक चीज समझ नहीं आ रही, 10 दफा पूछें, लेकिन ये टारगेट जरूर रखें कि एक हफ्ते का काम एक हफ्ते में खत्म करना है। हमारे पास अभी भी जौन से अल्हम्दुलिल्लाह जो स्टूडेंट इनरोल्ड हैं, माशाल्लाह वेरी टैलेंटेड स्टूडेंट, और जिस लाइक जिस तरह हम उन्हें डेवलप करना चाह रहे थे, तकरीबन 2 महीने से हमारे सेशन चल रहे हैं। इसमें हमने स्टूडेंट्स की बेस को इस तरह डेवलप किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो बेस की बेस पे जब पेपर देखते हैं तो वो इस काबिल हैं कि वो अब उसको जब डिस्क्रिप्टिव एनालिसिस के लिए जब उनकी राइटिंग स्किल को इम्प्रूव करेंगे, इंशाल्लाह वो टॉप पोजीशंस में आएंगे। और यही वो राज है जो हमारा 37% रिजल्ट रेशो है इन दिस सीएसएस एग्जाम। और अल्हम्दुलिल्लाह ये 37% रिजल्ट रेशो, ये नहीं कि 1000 स्टूडेंट हमारे पास, वो 100 बैच एक टाइम पे चल रहे हैं कुछ ऐसे नामवर इदारों की तरह जिनके सिर्फ नाम पे स्टूडेंट्स आ रहे हैं और अब वो रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं कर रहे, उनसे अब स्टूडेंट अपनी बेस पे कुछ निकाल लें तो निकाल लें, और वहाँ पे कुछ रह नहीं गया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा 25-30 से मैक्सिमम स्ट्रेंथ होती है, और उस स्ट्रेंथ से भी हमारे जो रिजल्ट है वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा निकल रहा होता है। ठीक है, तो अब इस सब के लिए जो आपने करना है, जो आपकी साइड से रिक्वायर्ड है, वो ये है कि हमने आपका जो पैराडाइम है उसको शिफ्ट करना है
वो फ्रॉम क्रैमिंग टुवर्ड्स कॉन्सेप्चुअल स्टडी, और इस कॉन्सेप्चुअल स्टडी के लिए जो आप में सबसे चीज रिक्वायर्ड है दैट इज योर फोकस ऑन राइट पाथ. आपको चीजों को इस तरह ऑर्गेनाइज्ड वे में डिलीवर किया जाएगा कि आप जब उनको सुनेंगे तो सुन के आपकी जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होंगे. आफ्टर दैट आपने उन पर स्टडी करना है, स्टडी मटीरियल भी हम लोग आपको प्रोवाइड करेंगे फ्रॉम इंटरनेशनल सोर्सेज. उसमें भी हम लोकल आपको गाइड्स रेफर नहीं करेंगे, कोई अपनी किताबें रेफर नहीं करेंगे, जो मेन की सोर्सेज हैं हम उनको कंसल्ट करेंगे. एंड देन थर्ड इज हाउ टू राइट. रिटार्डिंग प्रैक्टिस आपको करवाई जाएगी, उसके बाद जो आपके फाइनल मॉक एग्जाम होंगे इन्हें चेक करने उन लोगों के पास भिजवाया जाएगा जो लोग CSS के पेपर चेक करते रहे, जिनका कोई 20-25 साल का एक्सपोजर है, ताकि वो जब उस लेवल पे आपको ग्रिल अप करेंगे तो ऑब्वियसली जो गलतियां हैं ज्यादा से ज्यादा निकलेंगी. तो जब आप टेस्ट में बैठेंगे विद राइट टाइम मैनेजमेंट विद राइट डायरेक्शन, तो इंशाल्लाह अजीज आप उसे बहुत इजीली जो आंसर है वो अचीव कर पाएंगे. सो व्हाट ऑल फोकस जिसके गिर्द है वो ये कि राइट गाइडेंस राइट मेंटोरशिप, अगर ये मिल रही है तो ये जर्नी आपकी खुद ही आसान हो जाती है. उसके बाद जनाब जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम स्टूडेंट्स को आता है वो आता है सब्जेक्ट सिलेक्शन. कौन से सब्जेक्ट हैं जिनको चूज करना है, कौन से सब्जेक्ट हैं जिनको चूज नहीं करना. बाज लोग सिर्फ ये देखते हैं कि हमारा बैकग्राउंड किस सब्जेक्ट में, बाज लोग ये देखते हैं कि हमारा इंटरेस्ट किस सब्जेक्ट में. तो सिर्फ इन चीजों पे आपने सब्जेक्ट सिलेक्शन नहीं करनी मेरे बच्चों. द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन द सब्जेक्ट सिलेक्शन इज कि आपने ये देखना है कि उस टाइम स्कोरिंग ट्रेंड क्या चल रहा है. टॉप प्रायोरिटी पे आपने ये रखना है स्कोरिंग ट्रेंड क्या चल रहा है. फिर स्कोरिंग ट्रेंड की बेस पे हमने ये देखना है कि वो सब्जेक्ट आपके बैकग्राउंड से मैच कर रहा है, आपके इंटरेस्ट से मैच कर रहा है, या क्या आप में इतनी क्वालिटी है कि आप उसको अचीव कर सके. ये वो चीजें हैं जिनकी बेस पे आपने सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है. अब जस्ट लाइक ये सब्जेक्ट सिलेक्शन के ग्रुप हमारे पास मौजूद है. अब वैद ने आपको बताया कि 600 मार्क्स के आपके कंपलसरी सब्जेक्ट हैं एंड अदर 600 मार्क्स जो से हैं वो आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट के हैं जो आपने इन ग्रुप्स में से अपने सब्जेक्ट चूज करने. ग्रुप वन में जो हमारे पास ऑप्शन मौजूद हैं इनमें से जो मोस्ट स्कोरिंग और मोस्ट ऑप्ट सब्जेक्ट है दैट इज पॉलिटिकल साइंस एंड इंटरनेशनल रिलेशन. ये आपको पहले सेमिनार की रिकॉर्डिंग आपसे शेयर की गई है जिसमें सज्जाद भुट्टा जो कमिश्नर लाहौर रहे हैं फेडरल सेक्रेटरी रिटायर हुए, उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात की कि जिन लोगों का फिलोसफिकल माइंड सेट है वो पॉलिटिकल साइंस की तरफ जाएं और जिन लोगों का एनालिसिस अच्छा है वो इंटरनेशनल रिलेशन की तरफ आएं. जिन लोगों का बैकग्राउंड ऑडिट एंड अकाउंट या कंप्यूटर साइंस में वो भी रख सकते हैं. इकोनॉमिक्स इज नॉट प्रेफरेबल सब्जेक्ट फ्रॉम दिस ग्रुप. और अगर आपका बैकग्राउंड ऑडिट एंड अकाउंटिंग या कंप्यूटर साइंस का नहीं है तो दी बेस्ट ऑप्शन इज IR एंड पोलिटिकल साइंस. आप इन दोनों की क्लासेस हमारे साथ लेंगे, उसके बाद दोनों में से जो ज्यादा इजी लगे जहां ज्यादा इंटरेस्ट डेवलप हो उस पे आपने आगे मूव करना है. ग्रुप नंबर टू ये उन लोगों के लिए जिनका इन सब्जेक्ट्स का बैकग्राउंड है. अगर आपका मास्टर्स या ग्रेजुएशन पे आपने इन सब्जेक्ट्स को पढ़ा है फिर आप इनमें से ऑप्ट कर सकते हैं, अगर आपने नहीं पढ़ा तो आप इनमें से ऑप्ट नहीं कर सकते. ठीक है, यहाँ पे जिनकी मैथ्स में ग्रेजुएशन है मास्टर्स है उनको एडवांटेज होता है कि वो अप्लाइड मैथ प्योर मैथ रख के 200 नंबर आपके इस ग्रुप से भी हो सकते हैं. सिमिलरली जो इंजीनियर्स हैं उनके लिए फिजिक्स केमिस्ट्री दीज आर ऑल्सो गुड ऑप्शंस. और जिनके लिए इनमें से कोई ऑप्शन अच्छी नहीं है वो इस ग्रुप में से कोई चूज ना करें, वो अगले ग्रुप्स की जाने बाद हैं. नेक्स्ट इज जनाब जो थर्ड ग्रुप है ये आपके बिजनेस रिलेटेड सब्जेक्ट हैं. इसमें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे सब्जेक्ट हैं. स्कोरिंग ट्रेंड इनका हर साल चेंज होता है. जो मोस्ट रिसेंट एग्जाम हुए हैं उनका स्कोरिंग ट्रेंड देख के हम इसको फाइनलाइज करेंगे कि हमने इन दोनों में से कौन सा सब्जेक्ट चूज करना है कौन सा चूज नहीं करना. अभी बच्चों मैं इन सब्जेक्ट की डिटेल आपको बता रहा हूँ, जो आपके बैकग्राउंड वाइज को सवाल हो आप अभी बाद में अनम्यूट करके खुद यहाँ पर पूछ सकते हैं. उसके बाद बेटा जो ये ग्रुप है इसमें हिस्ट्री के सब्जेक्ट हैं. इसमें से जो दो सब्जेक्ट हम चूज कर सकते हैं वो यूरोपियन हिस्ट्री और US हिस्ट्री है. US हिस्ट्री कंपैरेटिवली शॉर्ट सब्जेक्ट है, वो ज्यादा लेंथी नहीं है. इसमें हमारा जो मेन एडवांटेज है वो ये आ जाता है कि ये कम टाइम में कवर हो जाती है. एवरेजली जो CSS का सब्जेक्ट है इट टेक्स अराउंड 15 डेज आफ्टर दिस सेशन जिसमें आपके सारी क्लासेस हो जाएंगी. उसके बाद 15 दिन में एक सब्जेक्ट अच्छा प्रिपेयर हो जाता है. जब आप क्लासेस में आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो आप 10 से 15 दिन में अच्छी तरह से उस सब्जेक्ट के नोट्स बना के उसे प्रिपेयर कर सकते हैं. और एवरेजली जो टॉपिक्स होते हैं वो भी 10 से 15 ही होते हैं एक्सेप्ट फ्यू सब्जेक्ट, उनका भी आगे बताऊंगा. अगर US हिस्ट्री का स्कोरिंग ट्रेंड इस दफा अच्छा ना रहा तो फिर हिस्ट्री में हमारे पास ऑप्शन है यूरोपियन हिस्ट्री की. देन ग्रुप नंबर 5, इसमें दी बेस्ट ऑप्शन जेंडर स्टडीज है. एनवायरमेंटल साइंस किसी जमाने में थी बट आई विल नॉट प्रेफर दिस वन बिकॉज इसमें 52 टॉपिक्स हैं, टाइम एक महीना रिक्वायर्ड है और आप इस सब्जेक्ट को लेके फंस जाते हैं क्योंकि छोटे छोटे टॉपिक्स हैं. उसके लिए आपको साइंटिफिक चीजों को याद रखना पड़ता है. हाँ, जिसका बैकग्राउंड साइंसेज का है
वो एनवायरमेंटल साइंस ऑप्ट करे यार, जो नीचे वाले सब्जेक्ट हैं ये भी उनके लिए हैं जिनका बैकग्राउंड है, जिनका बैकग्राउंड नहीं है उनके लिए बेस्ट ऑप्शन जेंडर स्टडीज की है। देन ग्रुप नंबर सिक्स, जिनका लॉ का बैकग्राउंड है वो कोई और भी ऑप्ट कर सकते हैं। दी बेस्ट ऑप्शन फ्रॉम दिस ग्रुप इज क्रिमिनोलॉजी, जिसको इजीली एक फ्रेश बंदा भी ले तो विद इन 15 डेज वो प्रिपेयर कर जाता है आफ्टर क्लासेस। देन ग्रुप नंबर सेवन, विदाउट एनी डाउट मोस्ट स्कोरिंग सब्जेक्ट जो उनसे हैं वो यहाँ पे लैंग्वेज है, जो पंजाब से हैं पंजाबी लें, सिंध वाले सिंधी लें, पख्तून पश्तो भी लें, बलोची भी लें, और जो लैंग्वेज नहीं लेना चाहता उसके पास सोशियोलॉजी या जर्नलिज्म एक ऑप्शन है, बट ये हाईली स्कोरिंग नहीं है। हाईली स्कोरिंग यहाँ पे लैंग्वेजेज हैं, अगर आपको लिखना नहीं भी आता या आपको प्रॉब्लम है, दिस इज नॉट अ बिग डील, इसको हम ओवरकम कर सकते हैं, हमने खुद किया है, हमारे स्टूडेंट्स ने किया है, इंशाल्लाह ताला आप भी उसे ओवरकम करेंगे। सो द बेस्ट ऑप्शन फ्रॉम दिस ग्रुप इज पंजाबी। तो आपकी जो पासिंग परसेंटेज है, जो कंपलसरी सब्जेक्ट है उनमें आपके 40% अबव मार्क्स होने चाहिए, जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसमें आपके 33% अबव मार्क्स होने चाहिए, और ओवरऑल आपका जो आंसर है 1200 में से 600 प्लस मार्क्स हो, और 300 का इंटरव्यू है, उस इंटरव्यू में आपके एवरेजली 150 से 200 के ब्रैकेट में आते हैं। इंशाल्लाह ताला अल्लाह करे कि आप लोग वो हों जो 200 के करीब फॉल करें, टॉप ग्रुप्स में फॉल करें, और जो फिर टॉप ग्रुप्स में जो टॉप प्रेफरेंसेज हैं वो जिसको पुराना नाम डीएमजी था, जिसको पैस कहते हैं, जिसके बाद असिस्टेंट कमिश्नर लगते हैं, उसके बाद आपका जो दूसरा ग्रुप है जो कि आपका पुलिस ग्रुप है वो टॉप पे है, उसके बाद आपका जो मिलिट्री लैंड एंड कंट्रोलमेंट है, फॉरन सर्विस है, ये सारे ग्रुप आपके सामने हैं। ये इंशाल्लाह जब आप फॉर्म फिलिंग स्टेज पे जाएंगे तब आपको ये प्रायोरिटीज, इनके फीचर और आपको कौन सा मोस्ट सूटेबल रहेगा ये सब कुछ भी बताया जाएगा। सो दिस इज ऑल फ्रॉम आवर साइड, अब आपका कोई सवाल है तो उसकी जानिब चलते हैं। आप अनम्यूट करके सवाल पूछ सकते हैं, जो भी आपका सवाल है। सेमिनार की वीडियो जो हमारा फॉर्मल सेमिनार है वो आपसे शेयर कर दी गई है पहले, जिसमें जो आपके कमिश्नर लाहौर सजाद भुट्टा भी मौजूद थे और सेक्रेटरी जो उनसे रहे हैं डिफेंस डॉक्टर हसन इकबाल वो भी मौजूद थे। ये हमारी फैकल्टी के हिस्सा ही हैं जो लोग आपको लास्ट पर ग्रिल अप करते हैं फॉर इंटरव्यू एंड फाइनल, जब आप पेपर में बैठते हैं उससे पहले आपके पेपर्स को ये लुक आफ्टर करते हैं कि आप लोग किस लेवल पे प्रिपरेशन आपकी है। सो दिस इज ऑल फ्रॉम आवर साइड। अगर हमारे ओवरऑल सारी बात की जाए फैकल्टी की तो इट्स अराउंड 35 मेंबर्स हमारे पास मौजूद हैं, इनमें से 20 प्लस हम लोग वो हैं जो गवर्नमेंट सर्विस से ही अटैच हैं, बाकी वो लोग हैं जो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हैं जो कि अपने अपने सब्जेक्ट में जस्ट लाइक मैथ का पोर्शन है या कुछ इस तरह के पार्ट्स हैं जिनके लिए सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट रिक्वायर्ड हैं, वो लोग भी आपको यहाँ पे डील करेंगे। सो हमने ये जो एक पूरा एक कम्बिनेशन यहाँ पे बनाया है विद सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट, विद एग्जाम टॉपर्स, विद सर्विंग ब्यूरोक्रेट्स, ये आपको हर तरह से ग्रिल अप करके टू द पॉइंट वे में प्रिपेयर करता है इस एग्जाम को कैटर करने के लिए। सो दिस इज ऑल फ्रॉम आवर साइड। क्लासेस आपकी फ्राइडे से स्टार्ट है इंशाल्लाह, आज आपकी ट्रायल क्लास होगी 9:15 पे जो कि फ्री क्लास होगी सब लोगों के लिए, और फॉर्मली क्लासेस आपकी फ्राइडे से स्टार्ट है। अब कोई सवाल है आप लोगों के तो आप लोग पूछ सकते हैं। जी बच्चों कोई सवाल किसी का, यहाँ चैट बॉक्स में लिख के भी पूछ सकते हो और अनम्यूट करके भी आप लोग पूछ सकते हो। फी डिटेल बेटा आपको शान बताएंगे जो आपके कोऑर्डिनेटर हैं, आपके सामने उनका नंबर इस टाइम ये भी मौजूद है, ये लिखा हुआ 0331-439-8058, ठीक है, इस पर कॉन्टेक्ट करें। ये सारे जो स्कॉलरशिप डिटेल हैं, फी डिटेल हैं, वो सब कुछ शान डील करता है। जी बेटा कोई सवाल, शायद अनम्यूट किया शायद ने। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम बेटा। सर आई एम मोहम्मद मक्की। जी सर माय क्वेश्चन इज दैट ग्रुप 4 सर यूएसए हिस्ट्री। जी माय वन ऑप्शनल सब्जेक्ट इज रिमेनिंग व्हिच आई कैन नॉट सिलेक्टेड, तो सर ये कैसा होगा यूएस हिस्ट्री? यूएस हिस्ट्री बेटा अच्छा सब्जेक्ट है, लेकिन मेरा बेटा जब आप अभी तकरीबन जब रिजल्ट रिटर्न का आ जाएगा ना उसके बाद हम इसका स्कोरिंग ट्रेंड देख लेंगे। कई दफा होता है बहुत सारे सब्जेक्ट को हिट किया जा रहा होता है, जब हमारा टाइम था तब ये सब्जेक्ट हाईली स्कोरिंग था, लेकिन अब जो 2016 के बाद जो पैटर्न आया है 2018 में सब्जेक्ट को बहुत बुरी तरह हिट किया गया, ठीक है। तो अभी आपके ऑप्शनल में टाइम है, अभी आपके कंपलसरी शुरू होंगे, ऑप्शनल को हम स्कोरिंग ट्रेंड देख के रिजल्ट देख के उसके बाद डिसाइड करेंगे। ओके थैंक यू सर। थैंक यू। जो मोस्ट टॉप कॉम्बिनेशन है आईआर या पॉलिटिकल साइंस, उसके बाद यूएस हिस्ट्री, जेंडर स्टडीज, क्रिमिनोलॉजी, पंजाबी, ये मोस्ट ऑप कॉम्बिनेशन है जो मोस्ट आइडियल कॉम्बिनेशन।
Yes, sir. I choose pole science, physics, because my background is MPhil physics. Good. Gender studies and Punjabi. Good. अच्छा combination है. तो बस आपको फिर US history के बारे में सोचने की जरूरत ही नहीं. Gender studies, Punjabi दोनों scoring subject है. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you. और बेटा किसी का कोई और सवाल? Sir, classes timing? Classes timing बेटा आपकी evening की हुआ करेंगी. ओके सर, 6 to 10 के दरमियान क्लासेस होंगी आपकी, और ये इसलिए रखा है कि ताकि जो जॉबियंस हैं वो लोग भी इजी रहें, और शाम को और साथ हर क्लास की आपको रिकॉर्डिंग मिलेगी, ताकि कोई आपकी चीज़ मिस हुई है तो आप उसे रिकॉर्डिंग में दोबारा सुन सकते हो, फिर आप एज मेनी टाइम आप हमसे पूछना चाहें आप लोग उसे दोबारा कंसल्ट करके पूछ सकते हैं. ओके, टाइम टेबल आपको वीकली दिया जाएगा, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ. ठीक है, ये हमारे कुछ पुरानी फाइंडिंग्स है पेपर्स की आपके सामने है, इसी तरह आपको भी जॉन से चेक किए जाएंगे, हर चीज़ आपके सामने इसी वे में आएगी. हमने मतलब कोई डिफरेंस नहीं छोड़ा फिजिकल और ऑनलाइन का. ठीक है, तो ये हमारे कुछ पुरानी चीज़ें हैं, आर्टिकल्स पे वर्किंग है, जो सब कुछ है. फिर जो टेस्ट सीरीज है वो आपकी वीकली टेस्ट है, उसके बाद आपके मॉक वन आएंगे, फिर मॉक टू आएंगे. उस ग्रिल अप होने के बाद आप स्टेज पे पहुंचेंगे कि आप ये देखें, आपको इसी तरह टॉपिक डिवाइड करके ये हमारा जो स्केड्यूल है ये बनाया जाता है. ये पुराने आपके सामने दिखाया हुआ किस तरह स्केड्यूल डिज़ाइन किया जाता है. ये देखें, ये हमारे टाइम टेबल्स रहे हैं पिछले साल के. सो दिस इज ऑल जो हमारी साइड से है. अब कोई और सवाल है तो पूछें. सर, फिजिकल क्लासेस अगर लेने चाहें तो कहां पर ले सकते हैं? फिजिकल क्लासेस बेटा लाहौर में जौहर टाउन में हमारा कैंपस है, वहां पर ले सकते हैं. सर, इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट और कुछ फीस वगैरह रखी हुई है? यानी पूरी कंप्लीट इसके जो पैकेज है वो आपको शान बताएंगे बेटा. सेवंथ मंथ का आपका सेशन है, उसकी जो डिटेल है, जो आज आपकी ट्रायल क्लास है वो फ्री है. अच्छा अच्छा. उसके बाद जो सारे स्कॉलरशिप पे हैं या बाकी मामला जो आपके स्टूडेंट कोऑर्डिनेटर हैं वो डील करेंगे उनसे. आप अभी जो जिस नंबर से आपको ग्रुप पे मैसेज आ रहे हैं उनसे जो उनसे आप कॉन्टेक्ट कर सकते, सारी डिटेल ले सकते हैं. ओके सर, थैंक यू जी. बेटा और किसी के सवाल कोई? सर, ये मुल्तान में भी है बेटा? हम पूरे पाकिस्तान में, सर, मुल्तान में भी है? नहीं, मुल्तान में हमारा कैंपस नहीं है, लेकिन हमारा पूरे पाकिस्तान में ऑनलाइन ऑपरेट कर रहे हैं. आप हमारी ट्रायल क्लास में पूरे पाकिस्तान में आपको वही सर्विसेज मिलेंगी जो फिजिकल क्लासेस में. सो डोंट वरी, आप कोई डिफरेंस नहीं फील करेंगे फिजिकल और ऑनलाइन का. ये आपके लिए ज्यादा कन्वीनियंट होगा और ज्यादा कॉस्ट सेविंग और टाइम सेविंग होगा. और फी डिफरेंस की बात की जाए तो हमारी जो ऑन कैंपस फीस है उससे हमारी 40% आपकी ऑनलाइन फीस भी कम होती है, बिकॉज आपको उसमें ये भी एडवांटेज होता है कि आप लोगों को आना नहीं पड़ता, आप लोगों की भी कॉस्ट सेविंग होती है, हमारी भी कॉस्ट सेविंग होती है. तो ऑब्वियसली फिर हमने उसको आज का जो दौर प्रेजेंट चल रहा है उसके लिए मोस्ट आइडियलिस्टिकली आपके लिए डिजाइन किया है कि आप लोग हैसल फ्री वही प्रिपरेशन कर सके जो ऑन कैंपस हो रही होती है. कोई और स्टूडेंट जरा ऑनलाइन और कैंपस में जरा डिफरेंस शेयर कर दें. अदीला भी लाहौर की है, अदीला भी हमारी ऑनलाइन स्टूडेंट हैं जो इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं, पिछले 2 महीने से वन पेपर की भी और सारी प्रिपरेशन की है. अदीला जरा अपना एक्सपीरियंस भी इनसे शेयर करें बेटा, ऑनलाइन सिस्टम को कैसा पाया, वन पेपर में भी आगे. अस्सलाम वालेकुम सर. जी वालेकुम सलाम. सर, मैं अपना एक्सपीरियंस ये शेयर करना चाहूँगी कि मुझे 2 to 3 months हो गए हैं ज्वाइन किए, और इससे पहले मैं काफ़ी कंफ्यूज थी कोई भी इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने के लिए, और मैं जॉब भी करती थी इसलिए कोई ऑनलाइन मुझे इंस्टीट्यूट चाहिए था. तो मैंने काफ़ी जगहों पे अप्लाई भी किया था बट मुझे कोई अच्छा रिस्पांस नहीं था मिला. तो देन मैंने यहाँ किया तो काफ़ी पॉजिटिव रिस्पांस है वो मुझे मिला. तो इनकी क्लासेस का टीचर भी काफ़ी यानी कि क्वालिफाई है यहाँ पर, और मेथड ऑफ टीचिंग सो वेरी गुड है, और इंफॉर्मेटिव काफ़ी चीज़ें आपको हासिल होती हैं. जब मैंने फर्स्ट टाइम इसको ज्वाइन किया था तो ऐसी चीज़ें थी जो मैं नहीं जानती थी बिल्कुल भी, यानी कि उसके बारे में मुझे कुछ भी आइडिया नहीं था. एंड नाउ मैं हर चीज़ के बारे में, करंट अफेयर्स हैं कुछ भी यानी कि होता है तो डिफ़िकल्टी नहीं होती, ईजिली मैं हर चीज़ को कैप्चर कर लेती हूँ. तो ये है कि इसके अलावा अगर आप मिसिंग कर लेते हो, नेट इशू होता है समटाइम का, आपकी क्लास मिस हो जाती है तो आपको रिकॉर्डिंग्स मिलती हैं, एवरीथिंग जो है वो ग्रुप में शेयर हो जाती है. तो ये बेस्ट इंस्टीट्यूट है मेरे लिए, तो बेस्ट है, और मैं आपको ही होप्स हो कि आप सब भी इसको ज्वाइन करें. तो अदीला लाहौर से बिलोंग करती हैं, और इवन लाहौर से बिलोंग करके भी उन्होंने ऑनलाइन ज्वाइन किया है. तो ऑनलाइन ऑन कैंपस में कोई फर्क पाया है? नो सर,
यहाँ ऐसी है जैसे फिजिकल क्लासेस में जाके किसी एकेडमी से ले रही हूँ, मुझे ऑनलाइन में और जाके स्टडी करने में कोई भी डिफरेंस नहीं लगा, क्योंकि यहाँ पे आप जब चाहे माइक ऑन करते हैं, आप अपने क्वेश्चंस करते हैं, आंसर करते हैं, आपको कोई भी यानी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। सो दिस इज ऑल फ्रॉम आवर साइड, कोई और सवाल रहता है आप लोगों को मेरे बच्चों? ऑल क्लियर, चलें बेस्ट ऑफ लक, सी यू इन योर ट्रायल क्लास एट 9:15 एंड देन आपकी फॉर्मल क्लासेस जॉन सिंह वो फ्राइडे से स्टार्ट है। आपका वीकली टाइम टेबल होगा जो आपको हर वीक दिया जाएगा, जिसमें आपकी सारी डिटेल्स होंगी क्लासेस की, और व्हाट्सएप ग्रुप में आपके कोऑर्डिनेटर, आपके अकाउंट्स डिपार्टमेंट के लोग, सारे लोग मौजूद होंगे, और एज अ डायरेक्टर मैं खुद भी मौजूद होंगे, कोई आपके इंशाल्लाह कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जी सानिया मौजूद है, जी सानिया हमारी स्कॉलरशिप हासिल करने वाली स्टूडेंट है अटक से, और माशाल्लाह बहुत मेहनती स्टूडेंट है, तो सानिया अपना भी एक्सपोजर शेयर कर दें उनसे। वालेकुम सर, मैं एक बात यहाँ ऐड करना चाहती हूँ जो कि मोस्टली स्टूडेंट को अदर एकेडमीज में ऐसा होता है कि वो हमें बेस होता है हम नहीं करते, वो जस्ट हमें टू द पांच पार्ट कर और वो चार पांच ट्रांसलेशन उठा के करवा देंगे, और ऐसे का बस जिस तरह कॉपी पेस्ट गूगल पे लिखा होता है कि ऐसे लिखने के तरीका ये बता देंगे ना, और फिर हमें ये कहेंगे आप खुद न्यूज़पेपर पढ़ें। यहाँ पर हमें सर अवैस आर्टिकल पढ़ाना सिखाते हैं, बल्कि हमारे सामने पढ़ते हैं, और उसमें जो वर्ड्स आते हैं उसकी हम जो मुश्किल वर्ड्स आते हैं उसकी ट्रांसलेशन बताते हैं, फिर हमें उसी आर्टिकल में से बताते हैं कि ये इसमें से कौन सा सेंटेंस क्या है, सेंटेंस को क्या कहते हैं, इंपॉर्टेंट सेंटेंस लिखवाते हैं, यानी हमें पूरा एक हमारी क्लास बेसिक इंग्लिश फाउंडेशन की होती है। इसके अलावा हमारे एक और टीचर है वो हमें इंग्लिश ग्रामर सेंटेंस करेक्शन के बाकायदा रूल्स और उसके साथ हमें नोट्स भी प्रोवाइड करता है, प्रैक्टिस भी करवाता है, फिर हमारा एक दिन टेस्ट भी होता है, मतलब हमारी इतनी ज़्यादा बेसिक्स जिसकी वजह से पाकिस्तानी स्टूडेंट को समटाइम इंग्लिश का प्रॉब्लम होता है, उनको एक फोबिया होता है, फियर होता है कि हम शायद इंग्लिश ऐसे ना पास कर पाए, शायद हमारे ग्रामेटिकल मिस्टेक्स बहुत हैं, हमसे ये ना हो पाए वो ना हो पाए। इस एकेडमी में आके मेरे ये सब जो फोबिया थे, मैंने सेकेंडरी क्लास तक उर्दू मीडियम की मेरी स्कूलिंग रही है, मैट्रिक तक भी उर्दू मीडियम, एंड उसके बाद बी एस ऑनर्स में आके मैं इंग्लिश मीडियम को बड़ी मुश्किल से लेकर चली थी, और उसके बाद देख लें कि मेरा बेसिक इंग्लिश का कॉन्सेप्ट थ्रू आउट द स्टडी इतना अच्छा नहीं रहा। लेकिन इस एकेडमी में आके मैं, मुझे अभी 1 वीक हुआ है और मैंने अभी 3 to 4 क्लासेस दी होंगी हर सब्जेक्ट की, तो मैं मुझमें इतना कॉन्फिडेंस आ गया है कि मुझे लग रहा है कि अब सीएसएस कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। इससे पहले मुझे मेरे अंदर एक डर था, मैं समझती थी कि शायद मैं सब सब्जेक्ट्स में पास हो जाऊंगी लेकिन मैं शायद ऐसे में ग्रामर में सब में नहीं हो सकती। तो यहाँ पर एक सबसे बेस्ट जो तरीका है ना इंग्लिश को लेकर चलने का, जो हमारा इंग्लिश रिलेटेड सब्जेक्ट है, ग्रामर भी हमें अलग से पढ़ाई जाती है, ब्रेसी और इंग्लिश ऐसे ये सब अलग अलग से, आर्टिकल तक न्यूज़पेपर आर्टिकल हमें कोई एकेडमी कहीं पे भी आप चले जाएं, भले आप किससे पूछ लें, मैंने एक्सपीरियंस किया है कोई नहीं आपको पढ़ाएंगे और आपसे फीस भी उसकी डबल चार्ज करेंगे। तो मैं यहाँ पर अपना ये एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती थी, जो कि मेन इशू होता है हम स्टूडेंट्स का, और हमें इस चीज़ का बहुत डर हमारे अंदर पैदा किया जाता है। इस एकेडमी में ना तो हमें कोई, आप लोग 3 days 2 days क्लासेस में आपके अंदर से सारे डर भी खत्म हो जाएंगे और आप प्रॉपरली यहाँ पर कोऑपरेट मतलब किया जाएगा हर लिहाज से, तो मुझे तो ये बहुत बेस्ट लगा और अब मैं 1 week से ऐसे कॉन्फिडेंट हूँ, मुझे कोई चीज़ मुश्किल नहीं लगती, मुझे इंग्लिश में लिखने में आर्टिकल पढ़ने में कुछ भी मुश्किल नहीं लगता, मुझे अब पता चला है कि ये स्टडी होती क्या है, सीएसएस होता क्या है। हालांकि मैं अगस्त से इस जर्नी में हूँ लास्ट ईयर के, तो मुझे नहीं पता था मैं कैसे पढ़ूँ, पूरे 7-8-9 महीने से ज़्यादा हो चुके हैं मुझे कुछ नहीं पता चला, मैं 2 academies का एक्सपीरियंस कर चुकी हूँ, मुझे कख भी नहीं समझ आई किसी, लेकिन यहाँ पर आके मुझे 1 week में पता चला कि मुझे करना क्या है, मुझे करना कैसे है और किस तरह से करना है, तो मुझे इस एकेडमी की वजह से पता चला है। और ये मेरा बिल्कुल सिंसेयर आप लोगों को मशवरा है कि अगर आप लोगों को वाकई में सीएसएस पास करना है ना, तो मेरा मशवरा है कि आप जरूर ये एकेडमी ज्वाइन करें, सिंसेयरली मैं कह रही हूँ। थैंक यू सानिया बेटा, थैंक यू। तो सानिया ने बहुत ही अच्छी तरह से ये बताया कि 2 academies से सानिया को कख पता नहीं चला, और माशाल्लाह सानिया ने अच्छी तरह सब कुछ सीखा है। तो बेटा एज अ फैमिली एज अ टीम यहाँ पे आप लोगों को सब सिखाया जाएगा और इंशाल्लाह इन अ फ्रेंडली इन्वायरमेंट आप लोग यहाँ पे सीखेंगे भी, और हमारा जो बेसिक विजन है, हमारा जो बेसिक मकसद है, मेरे साथ जितनी भी टीम यहाँ पे मौजूद है, एज अ डायरेक्टर जो पहली इंस्ट्रक्शन मैंने उनको दी कि वी आर गोइंग टू ट्रीट आवर स्टूडेंट एज एन एसेट, ठीक है, हमारा आप लोग एसेट हैं, आप लोग सरमाया है,
अल्हम्दुलिल्लाह वी ऑल बिलोंग फ्रॉम वेल सेटल्ड बैकग्राउंड, हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह वो सब कुछ है जो गवर्नमेंट सर्विसेज के पर्क्स एंड प्रिविलेजेस होते हैं, हमने सब कुछ इंजॉय किया हुआ है। और एट दिस स्टेज जो हम चाहते हैं वो यही चाहते हैं कि जो हम आज से 10-15 साल पहले जिन चीज़ों को पाने के लिए सानिया की तरह बहुत सारे इदारों में जा रहे थे, बहुत सारी जगह पर जाके तब भी नहीं सीख पा रहे थे, आज हमारे साथ जो अटैच लोग हैं उन लोगों को वो प्रॉब्लम ना हो और हम वो लॉट प्रोड्यूस करें, वो वी एन फैमिली प्रोड्यूस करें जो जहाँ भी बैठी हो उनके जो क्वालिटीज हैं वो बताएं एज एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। सो और कोई सवाल जी? थैंक यू रिशा बेटा। तो ये हमारे स्टूडेंट मौजूद हैं जिनकी आज क्लास थी, उसके साथ आपका भी एक्सपीरियंस कौन सा है वो भी जरा उन्होंने अपना एक्सपीरियंस आपको बता दिया। अच्छा फी डिटेल बेटा ट्रूली स्पीकिंग मुझे नहीं पता, वो आपको शान ही बताएंगे जो आपके कोऑर्डिनेटर हैं, अभी ग्रुप में आपको मैसेज शान करेंगे, उनसे आप कंसल्ट करें व्हाट्सएप पे, वो सारी डिटेल आपको बताएंगे। ये बता सकता हूँ कि फिजिकल से 40% ऑफ है जो आपका ऑनलाइन सेशन है, और उसमें आपका 7th मंथ का ये सेशन है, और इंशाल्लाह इन 7 मंथ में आपको सब कुछ जो आपके कंपलसरी और दूसरे सब्जेक्ट में ऑप्शन सारे प्रिपेयर करवाए जाएंगे। सर मुल्तान में कौन सी जगह कैंपस है? बेटा मुल्तान में मेरे बेटा कैंपस नहीं, लाहौर में है, लाहौर में 4 कैंपस हैं, लेकिन हमारा ऑनलाइन पूरे पाकिस्तान में, आप इसी तरह जूम पे पूरे पाकिस्तान में कहीं भी क्लास ले सकते हैं। इस टाइम भी हमारे पास बलोचिस्तान, सिंध, केपीके, पंजाब सारे स्टूडेंट मौजूद हैं। सर लेकिन जो जूम पे वो वैसे समझ नहीं आती जैसे आती है, बेटा वही तो बात कर रहे हैं आके। मैं समझाऊं जी? सानिया आप बता दें, आपने तो दोनों लिया ना, आप बता दें। आप ना एक दो बार आप क्लासेस लेना, आप भले सर को ड्यूरिंग लेक्चर टोक भी देंगे ना, सर मेरा एक क्वेश्चन है मुझे आज समझ, सर आपको वहीं से रिपीट करके बताएंगे, आपको लगेगा ही नहीं कि मतलब मैंने सर के लेक्चर के दरमियान में मैं बोला हूँ या कैसे। आप एक दो लेक्चर लें, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि ऑनलाइन पढ़ने में कैसा। और आपको एक और बार बताऊं कि अगर हम रोजाना कैंपस जाते हैं आते हैं ये इसमें हमें पढ़ने के लिए ना काफी टाइम चाहिए होता है, हमें जो असाइनमेंट्स मिलती है उनके लिए काफी टाइम चाहिए होता है, आने जाने में आपको रस्ते में खुआरी अलग उठानी पड़ेगी, टाइम अलग वेस्ट होगा, 4-2 घंटे तो मतलब आपके आने जाने में लग ही जाएंगे। तो आप घर में बैठ के रिलैक्स इन्वायरमेंट में आप पढ़ेंगे, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि ऑनलाइन कैंपस की स्टडी होती क्या, और ये ज्यादा हमारे लिए बेनिफिशियल होता है। आप अभी खुद आप देखेंगे कि किस तरह से आपको मतलब टाइम सानिया ने अच्छा एक्सपीरियंस आपसे शेयर किया। अभी 9:15 पे आपकी क्लास होगी, उसमें आपको पता चल जाएगा क्या डिफरेंस है। और हमारा मॉडल अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको बताया पूरे पाकिस्तान में ये मॉडल किसी का भी नहीं है, हमारे पास ये अभी गिलगित के एक स्टूडेंट मौजूद है, हमारे पास जो गिलगित का इनका प्रोविजनल एग्जाम होता है उसकी प्रिपरेशन लोगों ने यहाँ से की थी, हमारे पास लोग यहाँ के एडमिशन लेके गए थे, हमने उनको वापस भेज दिया था कि आप जाके घर बैठे आराम से आपको गिलगित में वो चीजें प्रोवाइड करेंगे जो आपको यहाँ हॉस्टल की फीस देनी पड़नी है, ट्रांसपोर्टेशन देनी पड़नी है, खाना पीना घर से दूर। तो हमने जो सेटअप यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया, हमारे तो 4 कैंपस है, हमें तो कोई टेंशन नहीं, हम कहीं सारे लाहौर आ जाए, हमारे पास हॉस्टल भी है सारा कुछ है, हम आप लोगों के भले के लिए आपको बता रहे हैं कि एक ट्रायल क्लास लें, उसके बाद बताइएगा कि आपको चीजों में डिफरेंस जो है वो कैसे फील हो रहा है, आपको ऑन कैंपस से बेहतर चीजें यहाँ पे मिलेंगी इंशाल्लाह। सर फर्स्ट क्लास कब शुरू हो रही है? फर्स्ट क्लास अभी आपकी 9:15 पे होगी जो फ्री ट्रायल क्लास है सबकी, बाकी आपकी रेगुलर फर्स्ट क्लास जो है फ्राइडे को होगी। सर लाहौर में आपके पास कैंपस भी है यानी नहीं लाहौर में मेरा बेटा हमारे 4 कैंपस है, जौहर टाउन में, वलंसिया में, DHA में, गुलबर्ग में, ठीक है, क्योंकि हमारी उसके अलावा जो ओ लेवल ए लेवल्स है वो भी हमारा सेटअप है उनकी क्लासेस, क्योंकि वो बच्चे छोटे होते हैं वो इस तरह सीरियस नहीं होते, उनकी क्लासेस हम लोग ऑनलाइन नहीं करवाते, उनको हम मोस्टली ऑन कैंपस ही भेजते हैं। सर आपके पास हॉस्टल भी है? हॉस्टल हमारे साथ सेपरेट मौजूद होते हैं, जो लोग आके खुद रहना चाहिए हॉस्टल में वो रह सकते हैं, लेकिन हॉस्टल का सेपरेट होता है सारा कुछ, वो उन्हें खुद वहाँ पे हॉस्टल के साथ जो भी डील शुरू करनी पड़ती होता कैंपस का ही है हॉस्टल? नहीं कैंपस का नहीं है, वो बाहर के अलग हॉस्टल है, उनको आपने खुद डील करना है। आपको कोई लिंक नहीं है हॉस्टल? नहीं हमारा उनसे कोई लिंक नहीं होता। ठीक है सर। ठीक है, सो दिस इज ऑल फ्रॉम आवर साइड, बाकी जो आपके क्वेश्चंस हैं कुछ और चीज पूछना चाहें वो शान से आप इस नंबर पे कंसल्ट कर सकते हैं, ये वही नंबर है जो आपसे ग्रुप में जिस नंबर से मैसेज आते हैं। सो बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम माय साइड, अब आपसे मुलाकात होती है 9:15 बजे, स्टे ब्लेस एंड अल्लाह हाफिज़। थैंक यू सर। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़ सर। अल्लाह हाफिज़ सर।